हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक नए ब्लॉग में। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब स्वस्थ एवं मस्त होंगे। तो गाइस, आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ और उससे भी ज़्यादा एक्साइटेड, क्योंकि आज मैं अपना फ़ोन मैं अपना न्यू iPhone 15 अनबॉक्स करने वाली हूँ। तो गाइस, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है मुझे आज। और फ़ोन जो है मेरा भाई कल रात को ही लेके आ गया था, बट रात को मैं उसको अनबॉक्स नहीं करी हूँ क्योंकि मेरे को सुबह आना था मंदिर, और मंदिर में जाना है शिव जी को धन्यवाद करने। उनके बाद ही मैं फ़ोन को करूँगी अनबॉक्स। ये होता है ना कि घर में कुछ नया सामान आता है तो उनको पूजा करना है, तो मंदिर पे ले जाके मैं फ़ोन को वहीं शिव जी का पूजा करूँगी, फिर फ़ोन का पूजा करूँगी, फिर उनको घर लाके अनबॉक्स करूँगी। तो गाइस, ब्लॉग पर बने रहिए।